हाय गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक हर्बल ड्रिंक जिसके लिए हम यूज़ कर रहे हैं हनी एंड स्पाइस के प्रोडक्ट्स। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ सिनेमन स्टिक्स, टर्मरिक पाउडर, वाइल्ड हनी, लेमन एंड जिंजर। सबसे पहले आपको 250 ml वाटर को बॉईल करना है। इसमें हम डालेंगे सिनेमन स्टिक, थोड़ा सा टर्मरिक, जिंजर। अच्छे से मिक्स करके इसको बॉईल करना है। लास्ट में हम हाफ स्पून जितना लेमन जूस डाल देंगे। अब एक ग्लास में हम हर्बल ड्रिंक लेंगे और जस्ट बिफोर सर्विंग आप उसमें 1 स्पून हनी डाल दें, मिक्स करें और तुरंत पी लीजिए।